हरे भरे जंगल के बीच रहता था एक लालू खरगोश। वो बिना सोचे समझे कुछ भी कर जाता था। एक दिन उसने देखा एक गाजर लटकी हुई है। वो गाजर के पास गया और खाने लगा। मुन्निया चिड़िया ने उसको मना किया, कहा मत जाओ लालू, वहाँ जाल बिछा है। लेकिन लालू नहीं माना। लालू गया और फंसने ही वाला था। तब उसने देखा कि सही में वहाँ तो जाल बिछा है। मुन्निया चिड़िया ने तो उसे बचा लिया जाल से। उसने मुन्निया चिड़िया का शुक्रिया अदा किया और फिर गाजर खाई। अब मुन्निया चिड़िया की बात लालू को समझ में आ गई और दोनों दोस्त खुशी खुशी रहने लगे।